ये तानिया मित्तल और ये गई है बिग बॉस में। मैं सोच रहा हूँ कि जब ये बिग बॉस में नहीं गई थी और ऐसे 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 इन्फ्लुएंसर करके लोगों का मूड फ्रेश करती थी, मुझे लगता है ना बिग बॉस ना इसे सिर्फ सलमान खान के लिए बुला के ले गए, क्योंकि सलमान भाई ये शो करना नहीं चाहते होंगे, तब बिग बॉस ने कहा होगा सलमान भाई ये देखो कितना अच्छा कपड़ा पहनती है तुम, देखो। ये देखने के बाद सलमान भाई बोले होंगे मैं शो करूंगा करूंगा करूंगा, पैसा दो या मत दो, क्योंकि तुम्हें देखो इसे ठंड लग रही है लेकिन ये कपड़े नहीं पहन रही है ज्यादा, क्योंकि अगर ये पूरे कपड़े पहन लेगी और इसे ठंडे लगना बंद हो जाएगा तो लोग भाग जाएंगे ना।